दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको मिक्सर का ए से झेड तक के किस तरह से चेक किया जाता है। लेकिन एक साथ नहीं बताऊंगा, मैं हर वीडियो में एक एक तरीके से बताऊंगा जिस तरह से आपके दिमाग में अच्छी तरह से बैठ जाए। सबसे पहले कभी कभी हमारा मिक्सर आवाज़ करता है, जाम होता है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस तरह से ये ऐसा तड़क जाता है, इसे आराम आराम से ये धीरे को ऐसा निकालने का, ऐसा धीरे धीरे। बहुत से मिक्सर में वो प्रॉब्लम नहीं रहती। इस तरह से निकालिए। और जो हमारे पास घर में मशीन का तेल ऑयल जो भी रहता है उसको इस तरह से डालिए। इस तरह से डालने के बाद फिर बाद में इस तरह से ऐसा खाँचा, उसका ये खाँचा और ये खाँचा देख के इसको ऐसा कीजिए और इसको ऐसा ठोक देने का। ऐसा ठोकने के बाद मैंने ऑयल डाल दिए, भिंगरी भी फिट कर दे, फिर ऐसा उठा के देख लेने का ये है कि नहीं है। उसके बाद में फिर इसको चालू करके देख लिया। ओके, फिर आवाज़ गायब हो जाता है। इस तरह से आप ऐसे घर में मिक्सर में आवाज़ आ रही है और उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, बिना पॉट लगाए चेक करना है। जब बिना पॉट लगाए चेक करने के बाद आवाज़ आ रही है तो मैंने जिस तरह से बताया उस तरह से हल्के से धीरे धीरे उठा के ऑयल रहता ही चाहे घर में डाल देने का है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये हो गया नंबर 1। अब अगले वीडियो में मैं फिर बताऊंगा कि वायर किस तरह से चेक किया जाता है। अब आगे क्या है, आप खुद समझदार है। शेयर कीजिए, बेल बटन को दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें आगे बढ़ने का मौका दीजिए। बाय।